यहाँ पे। फाइनली भाई 2 महीने बाद मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और भाई इस वीडियो से तुम्हें पता चलेगा कि एक्चुअली में मर्चेंट नेवी में कैडेट्स का होता क्या है, और गलती से तुम तूफान में फंस गए ना, जो तुम्हारे साथ होगा वो तुम्हें इस वीडियो में पता चलेगा। अगर तुम्हें वीडियो देखनी है तो जस्ट कमेंट लिंक, मैं तुम्हें डायरेक्टली तुम्हारे इनबॉक्स में भेज दूंगा। बाय, एंजॉय द शो।